आप हैं स्क्रू कंप्रेसर के यूज़र और आप परेशान हैं बेल्ट टूटने की समस्या से, या आपकी मशीन टेम्परेचर ले रही है, या आपके मेंटेनेंस की कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। नमस्कार, मैं ओम सिंह राजपूत। आज हम आपके लिए लेके आए हैं स्काई एयर का स्क्रू कंप्रेसर। स्क्रू कंप्रेसर आपने लगा तो लिया, ज़्यादा समस्या क्या आती है? मशीन टेम्परेचर ले रही है, वोल्टेज प्रॉपर नहीं आने की वजह से मशीन डिस्टर्ब हो जाती है, मशीन बंद हो जाती है, या आपके कॉन्टैक्टर जल रहे हैं, या मशीन ओवरहीट होकर बंद हो रही है, या आपके बेल्ट टूट गई। इन सभी समस्याओं का समाधान करेगा स्काई एयर कंप्रेसर का नया मॉडल जो बना है लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से। अधिक जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं या विजिट कर सकते हैं स्काई एयर कंप्रेसर प्राइवेट लिमिटेड,